अब देखिए कैसे आ रही है मछलियाँ, ये देखो अब। क्योंकि रेगुलर इनको यहाँ पे दाना मिलता है ना। ये देखिए सही से दिख नहीं पा रहा है क्योंकि यहाँ पे है ना, डिक्की के पास ताला लगा रखा है सेफ्टी पर्पज़ से। नहीं तो आप देखते ही, ये देखिए मैं दूर फेंक रहा हूँ, वहाँ पे आएंगी मछलियाँ। मच्छियों को आटा देना चाहिए, ये हम दे रहे हैं। ये देखिए तो धीरे धीरे मछलियाँ वहाँ पे भी आएगी। ये रहे।